नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए और एक्साइटिंग वीडियो में। गाइज ये है Realme X2 और इसके अंदर बैक टू बैक एक हफ्ते के अंदर दूसरी अपडेट दे चुका है Realme। और इसके अंदर जो पिछली अपडेट आई थी उसके अंदर काफी सारे बग्स थे, आपको कई सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी और वो इस अपडेट के अंदर फिक्स कर दी गई हैं। तो गाइज इस वीडियो के अंदर हम इस अपडेट को इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करने के बाद आपको मैं सभी सारी चेंजेस बताने वाला हूँ वन बाय वन। गाइज अपडेट का जो साइज है वो आपको 206 MB का देखने के लिए मिल जाता है और इस अपडेट के अंदर तो काफी सारे इश्यूज को फिक्स किया गया है Realme की तरफ से। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। गाइस अपडेट हो चुकी है हमारी इंस्टॉल। अब मैं आपसे बात करता हूँ सबसे बड़े चेंज की, जो कि आपको अपडेट के अंदर दिया गया है। वो है कैमरा के अंदर जो इशू था उसे फिक्स कर दिया गया है। जब आप वीडियो को शूट कर रहे थे उसके अंदर आपको साउंड की बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, जैसे कि आप वीडियो तो प्ले कर देते थे, आपकी वीडियो लगातार बनती रहती थी, लेकिन बीच बीच में उसमें साउंड नहीं आ रहा था। वो काफी बड़ा प्रॉब्लम था और काफी सारे यूट्यूबर्स या फिर व्यूअर्स के लिए काफी ज्यादा इशू हो रहा था इस चीज का। तो ये वाला इशू यहाँ पर Realme की तरफ से फिक्स कर दिया गया है और मैं आपको एक डेमो भी चला के दिखा देता हूँ। जैसे मैंने ये वीडियो शूट किया है, अब आप देख भी पाएंगे जो मैंने वीडियो शूट किया है उसमें प्रॉपर आपको साउंड देखने के लिए मिल जाएगी। लगातार बनती रहती थी लेकिन बीच बीच में उसमें साउंड नहीं आ रहा था, वो काफी बड़ा प्रॉब्लम था। तो आप देख आ रहे होंगे एक आपको कंटिन्यूअस साउंड देखने के लिए मिल जाएगी। तो ये कैमरे का इशू यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। और गाइज अगली जो प्रॉब्लम आ रही थी आपको यहाँ पे गेम स्पेस के अंदर आ रही थी, तो ये आपको सेटिंग्स के अंदर देखने के लिए मिल जाता है गेम स्पेस। गाइज ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको गेम स्पेस का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो आप इसे अनेबल कर दीजिए। अनेबल करने के बाद आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं कई सारे गेम्स। जैसे कि आप इसमें क्लिक करिए, यहाँ पर जो भी गेम मेरे पड़े हुए हैं आप देख सकते हैं। यहाँ पे PUBG मोबाइल है या फिर कैंडी क्रश है, तो ये सारे बूस्ट कर दिए जाएंगे और गेम स्पेस को आप काफी अच्छी तरीके से यूज कर पाएंगे। तो यहाँ पर गेम स्पेस का भी इशू सॉल्व कर दिया गया है। देन गाइस अगले अगर मैं आपसे इशू की बात करता हूँ तो यार कई सारे व्यूअर्स मुझसे कह रहे थे कि हमारा फिंगरप्रिंट स्कैनर है उसकी प्रोसेसिंग काफी स्लो हो चुकी है, तो इसके अंदर उस इशू को भी फिक्स कर दिया गया है। अब आप देखेंगे फिंगरप्रिंट स्कैनर काफी फास्टली वर्क कर रहा है और फेस अनलॉक भी आपका काफी अच्छी तरीके से यहाँ पे इम्प्रूव कर दिया गया है। चेक करेंगे इसका सिक्योरिटी पैच लेवल के अपडेट के होने के बाद आपको सिक्योरिटी पैच लेवल कौन सा देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको इसके लिए जाना होगा अबाउट फोन में। अबाउट फोन में जाने के बाद आपको जाना होता है एंड्रॉइड वर्जन में। देन आपको एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल का यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो ये 5 अप्रैल 2020 का ये सिक्योरिटी पैच लेवल मिल रहा है आपको, जो कि आपको पिछली वाली अपडेट में भी देखने के लिए मिल जाता है। तो काफी अच्छी बात है यार, आपको अप्रैल वाला सिक्योरिटी पैच में देखने के लिए मिल रहा है। गाइस अगर बैटरी वगैरह के इशूज की मैं अगर आपसे बात करता हूं तो हो सकता है वो भी फिक्स हो गए हों, लेकिन वो मैं अभी नहीं बता पाऊंगा। 1-2 दिन यूजेस करने के बाद मैं आपको बता दूंगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो गाइज ये थी अपडेट और ये थे सारे चेंज लॉग। उम्मीद है आपके लिए अपडेट काफी अच्छी रही, क्योंकि इसके अंदर में कैमरे के जो इशू था वो फिक्स कर दिए गए। तो गाइस कैसा लगा आपके अपडेट बताना मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर, और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना और इन्फॉर्मेशन को शेयर भी कर देना। तो चलिए गाइस मिलते हैं आपसे अगली ऐसी एक लेटेस्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, भारत माता की जय, वंदे मातरम। गाइस अगला जो वीडियो आने वाला है आपके लिए Realme की कस्टमाइज थीम लेके आऊंगा मैं। काफी अच्छी थीम्स में अब लेके आने वाला हूं चैनल के ऊपर। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर निकलना, ताकि आपको कस्टमाइजेशंस और ट्रिक्स वगैरह की वीडियोस देखने के लिए मिल जाए।